بسم الله الرحمن الرحيم شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور عزیز خواتین آج کے اس درس میں انشاءاللہ نکاح سے متعلق بھی چند باتیں ذکر کی جائے گی کے جو بھی مسائل ہیں وہ باتیں آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں اور اسی سلسلے کی کچھ باتیں ہوں گی جو آج بھی پیش کی جائیں گی ولی کے بارے میں بات آپ کے سامنے آ چکی ہے نکاح کی مجلس میں جو گواہ رکھے جاتے ہیں اس کی بات آئی اسی طریقے سے مہر کے مسائل بھی آپ کے سامنے پیش ہوئے اور نکاح مسجد میں ہو اس کے بارے میں جو باتیں کہی جاتی ہیں پچھلے درس میں ہم نے یہ بات بھی آپ کے سامنے ذکر کی کہ نکاح کہیں بھی رکھا جا سکتا ہے نہ ہی مسجد اس کے لیے کوئی ضروری ہے اور نہ ہی ایسا کوئی معاملہ ہے کہ مسجد میں نہیں رکھ سکتے کبھی ہمارے یہاں لوگوں میں افراط اور تفریط افراط اور تفریط کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی ایک جانب جو چلے جاتے ہیں تو کہیں بہت آگے چلے جاتے ہیں اور حق کہیں بہت پیچھے ہم سے چھوٹ جاتا ہے تو جہاں یہ بات تھی کہ لوگ کثرت سے یہ بات سامنے رکھتے تھے کہ نکاح مسجد ہی میں رہے اس کا اہتمام کرتے رہے تو وہی مخالفت میں کچھ لوگ اترے تو مسجد میں نکاح کو بدعتی قرار دے دیا یہ سب چیزیں دونوں طرف سے غلط ہوتی ہیں نکاح کہیں بھی رکھا جا سکتا ہے نکاح کے لیے نہ مسجد کوئی ضروری ہے اور نہ ایسا معاملہ ہے کہ مسجد میں رکھ دیا تو بدعت ہے ایسی کوئی چیز نہیں ہے نکاح کے لیے کوئی جگہ متعین نہیں ہے شریعت میں بعض روایتوں میں مسجد میں نکاح رکھنے کی بات آئی ہے جن روایتوں کو بعض اہل علم نے ضعیف قرار دیا ہے اور یہ بات بھی ہم نے آپ کے سامنے ذکر کی تھی اور وہیں سے یہ سب مسائل اٹھتے ہیں اس کے بعد حدیث کو ضعیف قرار دے دیا تو وہ مسئلہ ہی ختم ہو گیا اب رکھ ہی نہیں سکتے ایسا کچھ نہیں ہے وہ حدیث ہو یا نہ ہو نکاح کہیں بھی ہو سکتا ہے جب کہیں بھی ہو سکتا ہے تو بہتر جگہ تو مسجد ہی ہے ہمارے لیے ہماری جو ہے سوسائٹی کے لیے بہت جو ہے بہتر جگہ ہے یہ مسجد اور ہم نے یہ بھی ذکر کیا کہ شادی ہال وغیرہ میں جو نکاح وغیرہ رکھا جاتا ہے تو اس میں بہت سی منکر چیزیں بھی آ جاتی ہیں منکر کا مطلب کہ حرام چیزیں غلط چیزیں فوٹوگرافی وغیرہ اور مسجدوں میں تو کم سے کم لوگ اس کا خیال کرتے ہیں اور ایسی چیزیں نہیں ہوتی ہیں تو اس لحاظ سے یہ بہتر ہی ہے کہ مسجد میں رکھا جائے اور یہ بھی ہم نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ مسجد کے تعلق سے ایک بات یہ بھی ہے
कि जब मस्जिद में निकाह होता है तो चूंकि निकाह का भी रजिस्ट्रेशन होता है, आपको क्या बाकायदा चाहिए निकाह दफ्तर होता है, निकाह के दफ्तर में पूरी तरीके से एंट्री की जाती है। तो ये सारी चीजें हैं, और चूंकि ये चीज रखी गई है तो मस्जिद के पास ही दफ्तर होता है, यानी मस्जिद वाले ही दफ्तर जो है रखते हैं, तो इस लिहाज से भी दफ्तर में एंट्री हो, ये सारी चीजें हो, तो इसमें भी मस्जिद अगर का एहतमाम होता है इसमें निकाह के लिए, तो ये भी उस लिहाज से बेहतर चीज हो जाती है कि वहाँ मस्जिद के लोग उसे पूरे तरीके से पूरी जिम्मेदारी के साथ सारी जो है जो इंदराज होता है निकाह के ताल्लुक से जो चीजें लिखी जानी होती हैं दफ्तर में वो सब लिखते हैं, उसका एहतमाम करते हैं। अब उसके बाद जो है ये बातें आपके सामने पिछले दर्स में आई थी, मैं तो आपको जोड़ने के लिए ये बातें जिक्र कर रहा था। अब निकाह की मजलिस से मुताल्लिक कुछ और बातें भी हैं जो हमारे इस मुल्क के मसाइल कहे जा सकते हैं, और चूंकि समाज में सोसाइटी में वो चीज़ें पाई जाती हैं तो लोग सवालात भी करते रहते हैं, और इसमें भी बहुत से लोग सही मसला नहीं बता पाते क्योंकि उनको सही से ये चीज़ पता नहीं होती। सिर्फ इस बिना पर कि निकाह के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें अभी कुछ ऐसे अहतमाम होते हैं जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में नहीं थे, तो बाज़ लोग फौरन कहते हैं कि ये हराम है क्योंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये नहीं था। तो निकाह के मसाइल में ये चीज नहीं है कि कोई भी आज अगर हमारे समाज में हमारी सोसाइटी में निकाह से जुड़ी हुई कुछ आदतें हैं, निकाह से जुड़े हुए कुछ रस्मों रिवाज हैं और लोग उसे अपनाते हैं और शरीयत में उसके मना होने की कहीं कोई दलील नहीं है, तो ऐसी सूरत में ये कुछ मसला नहीं होता है कि हम उसे फौरन हराम करार देते, ऐसा कोई मसला नहीं होता। तो ये चीजें हैं, इसको सामने रखते हुए आज जो मसाइल पेश कर रहा हूँ वो चीजें इंशाअल्लाह उस पर जो है आप गौर कीजिएगा। मैंने इसके पहले एक कायदा आपको बताया था इस सिलसिले में, इस चीज को हराम है या हलाल है, जायज नहीं है, इसको जानना है इन रस्मों रिवाज के ताल्लुक से। तो एक कायदा याद रखिए कि निकाह के ताल्लुक से जो भी रस्मों रिवाज हैं अगर ये इस्लामी शरीयत के लिहाज से अगर ये रस्मों रिवाज इस्लाम के खिलाफ हैं, इस्लामी शरीयत के खिलाफ है, तब जो है उसमें कोई मुनकर पाया जाता है, कोई हराम चीज पाई जाती है, तो वो हराम होते हैं। अगर उसमें कोई हराम चीज नहीं पाई जाती है तो वो हराम नहीं होते हैं, क्योंकि ये चीज एक अक्द है, निकाह एक अक्द है, एक मामला है जो कि तय होता है, और जो बाकायदा जो है तय हो जाने के बाद जिसे हम शादी या विवाह या कोई भी नाम देते हैं जो भी अलग अलग जबानों में, तो ये वो एक निकाह है, अकदे निकाह है, जिसकी सबसे अहम चीज सिर्फ इजाबो कबूल है, यानी ये कहा जाए कि इस लड़की का निकाह आपके साथ किया, उसने कहा मैंने कबूल किया, यही उसकी अहम चीज है, यही निकाह है असल, इससे ज्यादा और कुछ भी नहीं है इस मसले। तो लोग खामखा जो है इसको लेकर के जो रस्म रिवाज होते हैं ना उसको परेशान रहते हैं, कहीं तो जो है बोलने वाले बहुत आसानी के साथ बोल देते हैं कि सब हराम है, सब हराम है, और जो है लोग करते भी रहते हैं करने वाले, क्योंकि अब उनके यहाँ वो चलन चला आ रहा है, वो जानते हैं कि ये चीजें होती हैं। तो अब उससे जुड़ी हुई निकाह के मजलिस से ही जुड़ी हुई चंद बातें अब जिक्र करता हूँ आपके सामने। पहली बात इस सिलसिले में, अब यहाँ हमारे इस मुल्क में ये बहुत रिवाज है कि निकाह की मजलिस में जब जो है दूल्हा आता है तो निकाह की मजलिस में हाजिर होने से पहले कुछ रस्म रिवाज है, और कुछ निकाह की मजलिस में जब हाजिर होता है तो उस वक्त के भी, तो अब वो कपड़ा पहन करके आता है, अब वो दुल्हा कौन सा कपड़ा पहन करके आए, तो कपड़ा जो दुल्हा पहन करके आया है
ये कपड़ा किसने बनाया, कौन बनाएगा ये कपड़ा दुल्हन के लिए, जो दुल्हन जो है सज करके आई है, संवर करके आई है, तो दुल्हन का कपड़ा कौन उस वक्त देगा? लड़के वालों की तरफ से ये कपड़ा आएगा, वो कपड़ा पहन करके वो जो है दुल्हन बन के बैठेगी, या खुद जो है दुल्हन के ही माँ बाप उसके लिए इस कपड़े का इंतजाम करें, कौन करेगा? ये चीजें हैं जुड़ी हुई उसी निकाह से, वो आपके सामने जिक्र करना चाहता हूँ। तो ये सब मसाइल भी उठते रहते हैं बीच बीच में, वरना ये कोई मसला नहीं है शरीयत का। लड़की जिस लिबास में है, जिस कपड़े में है, उसी में उसका निकाह हुआ, जो भी उसके घर में कपड़ा था वो पहनी हुई थी, अच्छे से अच्छा कपड़ा जो उसके पास था पहने हुए थी वही पहन के चली गई ससुर। उस जमाने में ये भी कोई रिवाज नहीं था, याद रखिएगा, ये भी कोई रिवाज नहीं था कि बाकायदा शौहर के घर वाले यानी दूल्हे के घर वाले, जो अभी शौहर तो हुआ नहीं है, निकाह होने वाला, अभी निकाह होने के लिए आज सब जो है बैठे हुए, तो उसके घर वाले पहले से उसका नाप लें, उसका कपड़ा सिलाएं और वो कपड़ा उसके लिए जीनत के सारे सामान वो खुद लेकर के आए और उसको तैयार करें। ये जो शक्ल पाई जाती है अभी, ये भी नहीं थी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में। ऐसा किसी भी रिवायत में नहीं मिलता है कि बाकायदा जो है वो जो शादी कर रहा है दूल्हे की तरफ से या दूल्हे के घर वालों की तरफ से दुल्हन के लिए कपड़े भेजे जाते रहे हों और उन्हीं कपड़ों में दुल्हन तैयार होगी, ऐसा कहीं कुछ नहीं था। तो ये चीज भी याद रहे, क्योंकि ये मसाइल उठते रहते हैं। इसी तरह से उल्टा भी मामला, यानी जो दुल्हा कपड़ा पहन करके आएगा उसमें भी कोई ऐसा रिवाज नहीं था कि जो है दुल्हन के घर वाले यानी लड़की के घर वाले उसके लिए कपड़े का इंतजाम करें, वो चीज भी नहीं थी, ये भी नहीं था, वो भी नहीं था। और पहले से इतना उसके लिए एहतमाम, जैसे अब होता है कि महीनों पहले से जो तैयारियां होती हैं, ये सब भी उस जमाने में तो नहीं था। अगर उस जमाने की ही बात करेंगे तो उस जमाने में ये कुछ भी नहीं था। हमने तो बाज निकाह आपके सामने उसका जिक्र किया, एक साहबी कहते हैं कि आप मेरा निकाह इनसे करा दीजिए, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ भी महर देने के लिए भी कुछ नहीं था उसके पास, उसके साथ ही निकाह करा दिया उसी औरत का उसी वक्त, और वो लेकर के अपने घर गए। तो ऐसा कुछ मसला नहीं। ऐसे छोटे छोटे मसाइल होते हैं, लोग सवाल करते रहते हैं उसके बारे में, इसीलिए इन चीजों को मैं आज बयान करना चाह रहा हूँ। मेरे सामने एक सवाल ये भी आया था इससे पहले कि क्या लड़की अपने बाप के घर से वदा होकर के रुखसत होकर के शौहर के घर जाएगी, या जैसे आजकल करते हैं कि शादी हाल में जाते हैं तो वही निकाह होता है और वही शादी हाल से वो अपने ससुराल चली जाती है, तो वो सही है, क्या सही है? ये तो इस सवाल तो करते रहते, इन्हीं चीजों को हमें जानना। जाहिर सी बात है कि उस जमाने में तो ये कोई रिवाज ही नहीं था ना कि शादी हाल हो बगैर, और शादी हाल में बैठ करके आप निकाह पढ़ाएं, ये भी कहाँ था उस जमाने में। जो कहने वाले मस्जिद में निकाह को बिदअत कहते हैं, उनसे ये भी पूछना चाहिए कि जो है वो शादी हाल में जब निकाह करोगे तो वो कौन से सुन्नत है। घर में कहीं भी दो चार आदमी बैठ करके निकाह पढ़ाए हो गया, ये था उस जमाने में, अभी तो ऐसा नहीं है। अभी तो इसके साथ इतनी चीजें जुड़ गई हैं समाज की कि हमको ये मसाइल अच्छी तरह से समझना चाहिए, और वो लेकर के कलाम नहीं बैठना चाहिए कि नहीं ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में नहीं था इसलिए हराम है, ये बातें जो है गलत हो जाती। तो अभी हमने ये जिक्र छेड़ा आपके सामने कपड़े की तैयारी, इसी चीज को लेकर के जो हमारे समाज सोसाइटी में जो चीज बन गई है कि दुल्हन वाले कपड़ा जो है देंगे उसका पूरा जो है अपने शौहर का जो दुल्हा है उसके पूरे जो है कपड़े का इंतजाम करेंगे और दुल्हन के कपड़े का इंतजाम दुल्हे के घर वाले करेंगे, ये जो एक रिवाज है जो सोसाइटी है, सोसाइटी के अंदर जो ये चीज पाई जाती है,
उसकी वजह से लोग इससे बड़ा फायदा उठाते हैं। मुझे कई जगह इसका जो है तजुर्बा हुआ कि लोग इसका बड़ा फायदा उठाते हैं। बहुत खास दुकानें होती हैं जहां दुल्हन और दूल्हे के सारे सामान बिकते रहते हैं। कपड़ा है, उसके बाद कपड़ा ते जो है सिलने का, जो कुछ करने का, तो अब दुल्हन के घर वाले दे रहे हैं, तब तो कपड़ा सिलाना है, लड़के की पसंद का होना चाहिए, तो उसको बाकायदा बुलाया जाता है कि आकर के दुकान पर पसंद करे। दुकान वाला भी ये समझता है कि भाई ये तो जो है ऐसा मामला है कि हम जितना भी कहेंगे उतना सब यहाँ मिल जाएगा, क्योंकि लड़की के घर वाले अब ये तो नहीं कहेंगे जब दूल्हा पसंद कर लिया कि मुझे ये कपड़ा पसंद है तो जितना भी कहेगा उस रेट में उसे लेना ही लेना, क्योंकि फिर वो ये नहीं कह पाएंगे कि नहीं ये कपड़ा जो है मुनासिब नहीं है या बड़ा महंगा है। अब उनकी नाक का मसला आ जाएगा, उनकी इज्जत का मसला आ जाएगा, इसलिए वो लोग बहुत फायदा उठाते हैं इसमें। और इसी तरीके से सिलाई के ताल्लुक से भी, जो आम कपड़ों की सिलाई जो होती है उससे कई गुना सिलाई उसकी ज्यादा ले लेते हैं सिर्फ इस नाम पर के दूल्हे का कपड़ा, उसमें कुछ टिप टाप करके जो है अच्छे खासे पैसे कमा रहे हैं। यही हाल दुल्हन के कपड़े का भी है, बहुत खर्चा आएगा उसकी तैयारी में कपड़े। तो 5,000 मान लीजिए, 10,000 मान लीजिए खर्चा है थोड़ा टिप टॉप करने के लिए, थोड़ा अच्छा उसे बनाने के लिए, लेकिन जब लाखों में उसकी बिक्री होती है, लाखों में बेचते हैं उसे, और खुशी खुशी आदमी जाहिर करने के लिए कि हमने एक दुल्हन का कपड़ा इतने लाख में खरीदा है, तो ये सब चीजें उसके साथ जुड़ गई। ये चीजें आज के समाज का एक हिस्सा बन गई, दूसरे लोग उसका फायदा उठाते हैं। बकरीद के मौके पर मैंने मसाइल में कभी जिक्र किया होगा कि जानवर की खरीदारी में भी जो बकरीद के मौके पर खरीदे जाते हैं, इंसान की इसी तबीयत से लोगों ने फायदा उठाया है कि बाकायदा जो है जानवर को पालने में बहुत पैसे खर्च कर देते हैं। जितना भी खर्च करें, कितना हुआ होगा, 50,000 तक खर्च किया होगा, लेकिन बेचेंगे तो कई लाख का बेचते हैं कि सामने वाला जब खरीदता है तो वो ये नहीं देखता है कि ये ज्यादा से ज्यादा इसकी कीमत कितनी बनती है गोश्त के लिहाज से देखा जाए तो, बल्कि वो ये देखता है उस वक्त कि जो सबसे महंगा बकरा था मार्केट का वो हमने खरीदा, और ये सोच के वो खरीद करके लेके आता। तो ये हैं चीजें जो कि जुड़ जाती है। शरीयत में इसके लिए कोई मसला नहीं है, ना ये बात है कि जो है दुल्हन का कपड़ा दूल्हे के घर वाले नहीं देंगे, ना ये बात है कि जो है दूल्हे का कपड़ा दुल्हन के घर वाले नहीं देंगे, ऐसा कहीं कोई शरीयत में कोई चीज नहीं है इसके पर। और ना ये बात है कहीं कि दुल्हन का कपड़ा दूल्हे के घर वाले ही देंगे, ये भी कहीं नहीं है, दोनों में से कोई चीज नहीं है। इसका ताल्लुक क्या है, रस्मों रिवाज से है, और जैसी भी हैसियत होती है उसके लिहाज से अगर कोई दे रहा है और चाहता है देना तो उसको मना करने की भी कोई वजह नहीं है। हाँ, हम एक रिवाज को खत्म करेंगे ये चाहते हैं तो सिर्फ यही एक रिवाज नहीं है, कितने ऐसे रिवाज हैं इससे जुड़े हुए, उन सबको खत्म करने के बारे में सोचना चाहिए कि सबको खत्म कर दो। वरना यह है कि दुल्हन का कपड़ा जी ठीक है दूल्हे के घर वाले ने दे दिया, इन्होंने भी जो है दूल्हे के लिए कपड़ा दे दिया, ऐसा कोई मसला नहीं है कि शरीयत में ये चीज हराम हो गई और ये चीज जायज नहीं है, क्योंकि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में नहीं थी। सिर्फ ये कह करके उसको आप हराम नहीं कह सकते, क्योंकि क्या ये चीज हराम है शरीयत में, इसके हराम होने की कोई दलील है, ये देखना पड़ता है। हराम होने की तो कोई दलील नहीं है, कहीं ऐसी कोई हदीस नहीं है कि नहीं आप कुछ नहीं दे सकते, आपके लिए देना हराम है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हदीये, ये सब हदीये के नाम पर, गिफ्ट के नाम पर होता है, और ये देना जायज होता है, कोई हर्ज की बात।
जो बहुत ज्यादा लोग इस सिलसिले में आगे बढ़ जाते हैं, पैसे बहुत ज्यादा खर्च करते हैं, तो ये एक अलग मसला है। इसका ताल्लुक इसराफ से है, फजूल खर्ची से है, गैर जरूरी खर्चे से है। तो ये किसी भी चीज में हो, चाहे वो वलीमा ही क्यों ना हो, तो उससे मना किया जाएगा, वो इसराफ की वजह से। इसलिए नहीं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये चीज नहीं थी, उस जमाने के जो रिवाज थे तो उनके यहाँ भी वो चीज होती थी। एक और चीज जुड़ी हुई है निकाह की मजलिस से, कि जब निकाह होगा तो निकाह कहाँ होगा? मस्जिद की बात आई और ये शादी हाल वगैरह की बात है, या कहीं और घर पर भी निकाह कहीं भी हो सकता है, वो मसला आ चुका। लेकिन अभी जो मैं मसला बयान करना चाहता हूँ वो ये है कि ये इंतजाम, ये अरेंजमेंट कौन करेगा, किसकी जिम्मेदारी है? लड़की वालों की जिम्मेदारी है या लड़के वालों की जिम्मेदारी है? निकाह चूंकि अभी क्या हो रहा है, ऐसा नहीं है कि दो आदमी चार आदमी जो है ये बैठे, लड़की का बाप है, वली है, दो गवाह है और निकाह हो गया, खत्म हो गया, मसला चले गए। नहीं, बाकायदा जो है दावतनामे तकसीम होते हैं और निकाह की मजलिस में लोगों को दावत दी जाती है, बुलाया जाता है, 500-600 आदमी तक उसमें इकट्ठा हो जाते हैं और ज्यादा से ज्यादा लोगों को दावतें उसमें दी जाती हैं और उसमें शिरकत को लोग बहुत जरूरी भी समझते हैं, न जाने कितनी कितनी दूर से सफर करके सिर्फ निकाह में शिरकत के लिए आ जाते हैं। और अगर ऐसा भी होता है हमारे समाज के लिहाज से, सोसाइटी के लिहाज से, कि अगर किसी खास रिश्तेदार को दावत देना भूल गए तो फिर वो रिश्ता कटने का मसला आ जाता है यहाँ पर, कि फिर वो तो ऐसा नाराज हो जाएंगे कि बाद में रिश्तेदारी भी खत्म हो जाए अगर कभी भूल से कोई छूट गया तो, कि मुझे दावत नहीं दी गई, बुलाया नहीं गया। ये सारी चीजें होती हैं और ये चीजें समझनी है। आज हमने ये सब बना लिया, ये कहाँ था प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने? निकाह के लिए किसी को दावत देना ये बिल्कुल नहीं था उस जमाने, ये रिवाज नहीं था। ये वलीमे की दावत के लिए भी, जो वलीमे की दावत का मसला आता है हदीसों में, उस पे भी ये नहीं था उस जमाने में कि बाकायदा जो है उनको पहले से दावत दी जाए, एक महीना पहले से, और सारे रिश्तेदारों को, सारे मिलने वालों को बुलाना एक तरह से जो जरूरी समझा जाता है, वो चीजें भी नहीं थी उस वक्त। बल्कि उस जमाने में अगर कोई चीज थी तो क्या है कि निकाह हो गया, शादी जो है होने के बाद, बीवी से मिलने के बाद वो घर में खाना बनाए और लोगों को, खाना बनने के बाद जो है ऐसे गया गया कोई बुला के लाया कि फला आदमी का वलीमा है, आइए आप भी खाने में शरीक हो जाइए। बस ऐसे ही दावत होती थी, वलीमे की दावत भी ये दावत होती थी, बाकायदा पहले से दावतनामा और लोगों को पहले से बुलाना, पहले से जो है उन्हें खबर देना इसकी, और वो लोग भी पहले से एहतमाम करके खूब नए नए कपड़े पहन करके सबके लिए कपड़े सिलाना, ये सारी चीजें जो अभी पाई जा रही है, नहीं थी ये चीजें। अब तो ये है ना कि जिनके घर में शादी होती है तो सिर्फ उसी का, दूल्हे के कपड़े का मसला नहीं होता, दुल्हन के कपड़े का मसला नहीं होता है, बल्कि घर के सारे लोगों को कपड़े सिलाने का मसला है, सब नए कपड़े पहनेंगे, इस तरह से जो है हाजिर होंगे। तो खर्चे तो बहुत जुड़े हुए हैं, क्या सबको आप कहेंगे कि सब हराम है? जाहिर सी बात है कि आप नहीं कहते, लेकिन यहाँ भी वही मसला है कि ये सब कुछ भी नहीं था प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरान, और निकाह बहुत आसान था। या तो आप सब खत्म करके उसी निकाह पर आइए, या किसी भी चीज के बारे में जो हराम नहीं है उस पर आप हराम का लेबल नहीं लगा सकते, सिर्फ इस बिना पर कि ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में नहीं। तो अब ये निकाह का अरेंजमेंट कौन करेगा, क्योंकि उसमें खर्चा आता है, जहां भी रखेंगे आप खर्चा आएगा उसका, अगर शादी हाल में रखेंगे तो वहां भी खर्चा आएगा। जब आप निकाह के लिए, कि निकाह की हमारी बेटी का निकाह है या जो है हमारे बेटे का निकाह है, उसके नाम पर जब दावत नामे आप तकसीम कर रहे हैं या लोगों को दावत दे रहे हैं और वो हाजिर होंगे, वो आपके मेहमान है, क्या ऐसा होगा
कि आए और वैसे ही उनको आप वापस भेज देंगे, या जिनको आपने दावत दी है वो आपके मेहमान हैं तो उनके लिए कुछ आप खाने पीने का भी इंतजाम करेंगे। एक मामूली से अभी लोग जो इस तरह के फतवे दे रहे हैं आजकल, उनसे आप पूछ लीजिएगा कि ये मौलवी लोग जो फतवेबाजी करते हैं, जिनको पता भी नहीं है कि फतवा कैसे दिया जाता है और फतवे देने के आदाब क्या हैं और शरीयत के अहकाम और मसाइल कैसे मुस्तंबत किए जाते हैं, जिनको उसूल फिक्र का कुछ इल्म नहीं है, लेकिन थोक के भाव जो है वो फतवे जो है तकसीम करते रहते हैं, उनसे जरा पूछ लीजिएगा कि अभी जो आप जलसे करते हो, जो आप कहीं पे जो है प्रोग्राम करते हो, दीनी जो है प्रोग्राम रखते हो, वहाँ आप पहले से ऐलान करते हो कि लोगों के लिए खाने का इंतजाम है, ये कौन सी शरीयत में साबित है? इस हदीस में ये बात आई है कि कभी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई दर्श दिया या कुछ किया तो जो है उसमें लोगों के लिए खाने का भी आपने इंतजाम किया और पहले से ऐलान कर दिया कि जो है हमने सबके लिए खाने का भी इंतजाम किया है, ये भी कहा था? आप यहाँ यही ना कहोगे कि नहीं, कुछ जो है ये इसका इबादत से कोई ताल्लुक नहीं है, बस ये कि लोग आएंगे तो उनके लिए खाने का भी इंतजाम कर दिया गया, उसके लिए ये चीज है, यही ना कहेंगे आप? तो फिर निकाह में जब बाकायदा उनको दावत दे करके और इससे रिश्तेदारियां जुड़ी हुई है, दोस्ती दूर जुड़ी हुई है, ताल्लुकात जुड़े हुए हैं, निकाह में आदमी किसको दावत देता है? रिश्तेदारों को, मिलने वालों को, दोस्त अहबाब को, उन्हीं को तो जो दावत देता है। जब उनको दावत दिया है, वो आए हैं, तो उनके लिए जाहिर सी बात है कि कुछ न कुछ मेहमान नवाजी भी तो होगी, जियाफत का भी तो एहतमाम करना होगा, और नहीं करेंगे तो ये चीज जो है गलत हो जाती है इस्लामिक शरीयत के लिहाज से, कि आपने किसी को बुलाया और उसके लिए ऐसे ही मामूली घर में अगर हम किसी को बुलाते हैं तो कम से कम एक गिलास पानी तो पेश करते हैं, कहते हैं कि ये तो बड़ी बेअदबी होती है कि किसी कोई घर में आया और हमने उसके सामने कुछ भी नहीं पेश किया, ये तो बगैर दावत के जब आता है तो ये दावत दे के बुला रहे हैं, आदमी अपनी मसरूफियात छोड़ के आता है, अपनी मशगूलियात छोड़ करके आता है, अपने काम छोड़ करके आता है, निकाह की मजलिस में आकर के शरीक हुआ है, तो ये अरेंजमेंट कहना चाह रहा हूँ मैं कि वो कौन करेगा? उनके लिए चाय पानी का इंतजाम, कम से कम ये इंतजाम तो होता ही है कि वो आए हैं तो कुछ चाय पानी का ही इंतजाम हो जाए, नहीं तो खाने का टाइम होता है तो खाने का, जाहिर सी आपके रिश्तेदार हैं कहीं से आए हुए हैं तो क्या आप उनको खाने का इंतजाम नहीं करेंगे? बाज बढ़ते होती रिश्तेदार दूसरे शहरों से भी आए हुए होते तो क्या आप उनको ऐसे ही छोड़ देंगे? मेहमान नवाजी तो आपका फर्ज है, उनको ऐसे ही छोड़ देंगे? नहीं, ठीक है आप आ गए आ गए, अब उसके बाद खाने का मसला, जाओ कहीं होटल वगैरह में खा लो कोई बात, ये जाकर के अपने अपने घरों में खा लो, खाने का टाइम था लेकिन आपने खाने का इंतजाम नहीं किया और आपने दावत दिया, ये एक चीज होती है सोच। निकाह की मजलिस में हमने सिर्फ चाय पानी का इंतजाम किया, ठीक है खाने का बाकायदा जो है नहीं, हमने सिर्फ चाय पानी, चाय पानी का मतलब है कि कुछ जो है नमकीन, कुछ स्नैक्स वगैरह जो है, और मीठा या कुछ ठंडा या इस तरह की जो चीजें होती है ना, या चाय कॉफी वगैरह का इंतजाम कर दिया, इसमें भी अच्छा खासा खर्चा आता, कौन उठाएगा ये खर्चा? सवाल ये आप कहने को बहुत जल्दी कह देंगे, क्या कह देंगे? वो लड़की वालों को कुछ नहीं, सिर्फ लड़के वाले को ही ये खर्चा उठा। सवाल ये है कि आपकी बेटी की शादी हो रही है, आपने दावत दे रखी है अपने सारे रिश्तेदारों को, तो आप अपने मेहमानों को दूसरों के गले कैसे जो है आप कर सकते हैं कि जो है आप मेरे मेहमानों को भी खिलाएं? ये कौन सी शरीयत में जायज? ये कहाँ कहीं हदीस में आया हुआ कि जो है लड़के के घर वाले
वही खर्चा करेंगे पूरा, और ये खर्चा भी जिनको दावत ये दे रहा है लड़की का बाप, अपने सारे रिश्तेदारों को बुला लिया, और खर्चा किसके जिम्मे डाल रहे हो? लड़के वालों को। ये कहाँ का इंसाफ, ये कौन सी शरीयत में बात आई? ये भी नहीं आई हुई है। तो ये नोट कर लीजिएगा चीज। अब निकाह कहाँ हो, उसका अरेंजमेंट कौन करेगा? लड़के वालों की तरफ से होना चाहिए, लड़की वालों की तरफ से होना चाहिए? इनका बाहमी जो भी ताल्लुक है, जो भी वो बाहम तय कर लेते हैं, उसके लिहाज से वो कर सकते हैं। आप कहीं भी ये नहीं कह सकते कि नहीं ये हराम हो जाएगा, और ये अगर लड़के वालों ने ये खर्च कर दिया तो सही हो गया, लड़के वालों ने कर दिया तो हराम हो गया, ऐसा कहीं भी शरीयत में नहीं। जी हाँ, याद रखिएगा, क्योंकि इस तरह का इंतजाम तो उस जमाने में बिल्कुल होता ही नहीं था। और कहीं शरीयत में ये बात नहीं है कि दावत मैं दूं और ये कहूं आपसे कि आप खिलाओ, और मैं जितने को चाहे बुला लूं और आपको जिम्मेदारी है कि आप उनको खिलाओ। जिनको दावत मैंने दिया है, जिम्मेदारी मेरी बनती है कि मैं उनके चाय पानी का इंतजाम, मैं उनके खाने पीने का इंतजाम। ये चीज है। हमने यहाँ बहुत सुना, ये बहुत सुना मैंने यहाँ पर, ये लोगों की जबान से खुतबे तकरीरें होती रही कि निकाह का खाना हराम है। निकाह, पहले तो मैं समझता ही था कि निकाह का खाने का मतलब क्या होता है, ये हराम है, ऐसा है वैसा है, और लोग कहते रहे। बाद में जब वो चीजें जो कि इस तरह का लफ्ज हर जगह नहीं इस्तेमाल होता, यहाँ इस्तेमाल होता है, जो है ऐसा नहीं है कि कहीं उर्दू में किताबों में ये हो कि निकाह का खाना, मैं समझता भी नहीं था कि क्या मतलब लेते हैं निकाह के खाने का। नहीं कहते हराम है, हराम है। अभी लड़की की, मेरी लड़की की शादी है, मैं आपको दावत दे रहा हूँ। अभी हमारे यहाँ क्या हो चुका है, अभी रस्म व रिवाज के ताल्लुक से जिसको कोई हराम नहीं कहता उसको नहीं हराम कहता। कि मेरी लड़की का निकाह अगर है, अगर मैंने किसी को नहीं दी दावत तो नाराज हो जाता है कि मुझे नहीं कहा, मुझे नहीं बुलाया। ताल्लुकात होते हैं और मैंने अगर नहीं कहा तो नाराजगी जाहिर करता। ये तो मिलने वालों की बात है, रिश्तेदारों का तो ये है कि अगर हमने नहीं किया तो रिश्ता काट लेंगे उसके बाद, कि मुझे नहीं बुलाया। और ये रिश्तेदार और ये मिलने वाले सबकी फेहरिस्त बनाए तो 500, 600, 1000 तक भी पहुंचते। जब मैंने निकाह पर उनको बुलाया है, अपनी बेटी के निकाह पर बुलाया है, तो क्या मेरी जिम्मेदारी नहीं होती कि मैं उनकी मेहमान नवाजी करूं? ये मेहमान नवाजी मैं दूसरे के जिम्मे डाल दूंगा? ये सवाल। और सिर्फ ये कह देना नहीं, ये निकाह की दावत नहीं थी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, इसीलिए जो है ये हराम है, जायज नहीं। तो मेरे भाइयों, आपने ये हराम तो करार दे दिया, उसके पहले आपने जो चीज थी कि दावत जो दे रहे हो निकाह पे हाजिर हो, ये भी तो नहीं था। पहले तो उसको मना करो ना कि हम जब निकाह कराएंगे अपनी जो है बेटियों का तो किसी को नहीं बुलाए, और निकाह कर देंगे, जो लोग भी रहे उस वक्त रहे, निकाह कर देंगे जो है खत्म हो गया। पहले ये लाना पड़े, बाद में आप ये कर सकते हो। इसीलिए जब इन्होंने हराम करार दे दिया तो इससे तीन गलत चीजें जो है समाज में आई, याद रखिएगा। पानी को अगर आप रास्ता नहीं दोगे तो पानी अपना रास्ता कहीं ना कहीं निकालेगा, सिर्फ हराम कह देने से काफी नहीं होता। पहली चीज ये पैदा हुई इसकी वजह से कि अब लड़की वाले भी दावत देते। तो पहली चीज क्या हुई इसमें, मैं कहना चाह रहा हूं कि वलीमा निकाह के जस्ट बाद रखना शुरू किया।
जो बिल्कुल आम रिवाज बन चुका है अभी। आप जब यहाँ जो भी शादी आप देखते होंगे सुनते होंगे ना, वो निकाह हुआ उसी के बाद वलीमा। जबकि किसी भी निकाह में ऐसा नहीं हुआ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कि उसी निकाह के बाद फौरन वलीमा हुआ हो, दूसरे दिन तीसरे दिन कई दिन के बाद वलीमा ये तो मिल जाता है, लेकिन उसी वक्त निकाह के बाद फौरन वलीमे का कहीं कोई जिक्र नहीं मिलता। मैं नहीं कह रहा हूँ कि हराम है ये, मैं पहले बता दिया आपको कि जो है निकाह वगैरह के जो मसाइल है ना, इसमें सिर्फ नहीं था उसके लिए वो दलील हराम होने की नहीं बनती है वो चीज। हाँ, उसके लिए हुर्मत की कोई दलील है कि इसको हराम करार दिया हो बाकायदा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी कोई बात कही हो, तभी वो हराम होता है, वरना हराम नहीं। तो ये मत समझिएगा मेरी इन बातों से कि मैं ये कह रहा हूँ कि ये हराम है उसी वक्त जो वलीमा कर देते हैं। दूसरी चीज क्या पैदा हुई खराबी इसके अंदर कि अब लड़की वाले भी दावत तो देते हैं अपने रिश्तेदारों को मिलने वालों को, अब इतने सारे लोगों का खर्चा और लड़के वाले कैसे देंगे वलीमे, वलीमे की दावत का नाम हो गया लेकिन वो लोग कैसे देंगे, और शर्म भी आएगी इनको, शर्म भी आएगी इनको कि मेरे रिश्तेदार हैं और दाव जो है खिलाए कोई और। भाई उन्होंने जो दावत दिया है वो ठीक है, वो उनकी जिम्मेदारी है, आपको दावत दिया, आपके घर वालों को दावत दिया है, आपसे रिश्ता हो गया है, लड़की से उन्होंने निकाह किया है, इस लिहाज से आपको दावत दिया है, ठीक है आप जाएंगे। लेकिन आपके उतने रिश्तेदार जो कई कई सौ लोग होते हैं, इन सबको खिलाने की जिम्मेदारी उसकी क्यों है लड़के वाले की? और इसलिए वलीमे की इतनी बड़ी दावत और फिर उस सबका इंतजाम जिसकी वजह से न जाने कितनी ताखीर होती है शादियों, ये कहां से हो? अब यहां वही चीज आ जाती है मेरे भाइयों कि अब पानी अपना रास्ता खुद तलाश करता है। तो क्या किया आपने, निकाह की दावत को तो कह दिया हराम है, तो अब यहां 50-50 का चलन हो गया। क्या मतलब 50-50 का चलन? यानी जो भी खर्चा आएगा ना वलीमे में, वो आधा उनका लड़के वालों का, आधा लड़की वालों का, या कुछ खास जो है मुतय्यन हो जाता है कि इतना पैसा आप देंगे, हमारे इतने रिश्तेदार हैं और इस लिहाज से वो सब आएंगे दावत में और उनका खर्चा जो है ये हम देंगे। बाकायदे की चीज हो गई, पाई जाती है, मैं अच्छी तरह से जानता हूँ, इसी बेंगलुरु की बात कर रहा हूँ जहाँ लोगों ने हराम तो कर दिया निकाह की दावत को, लेकिन अब ये 50-50 का चलन शुरू हुआ, तो उसके बारे में नहीं जबान खुलती है कि क्या ये लड़की वालों के ऊपर जो है ये खर्चा, ये उनके लिए परेशानी की बात नहीं है? जब आप उसको हराम करार देते हो निकाह की दावत को, तो यही ना कहते हो कि खामखा उसके ऊपर वो जा रहा है, लड़की की शादी की जो है के मसाइल पैदा हो रहे हैं इसकी वजह से। तो क्या लड़के की शादी के मसाइल नहीं पैदा हो रहे हैं इसकी वजह से? क्या अब ये जो खर्चा आधा देगा शादी हाल की बुकिंग वगैरह इसके लिए, कभी जो है शादी हाल नहीं, आपकी तरफ से शादी हाल रहेगा, हमारी तरफ से जो है दावत का इंतजाम रहेगा, लाखों में जो है शादी हाल, बड़ा शादी हाल लिया मसलन। तो ये सब चीजें तय होती हैं, बाकायदा लोग करते हैं, अब इसको हराम नहीं कहते। एक चीज से आप भागे और न जाने कितनी मुश्किलात में फंसे उसके बाद। तीसरी चीज क्या होती है, मैं एक चीज और बयान कर दूं, एक रिवाज ये भी है यहाँ पर, और कि जब पहला बेटा बच्चा होता है औरत को जब प्रेग्नेंट होती है तो अपने माँ के घर चली जाती है, अपने बाप के घर चली जाती है, और सारा खर्चा कौन देगा? उसका अपना बाप। भाई ये जिम्मेदारी तो शौहर की है, ये कौन सी शरीयत में जायज है? इसके खिलाफ नहीं कोई कुछ बोलता है। हम अपने बाज मिलने वालों को जानते हैं कि उनकी बेटी का ये मामला हुआ, पहली मर्तबा उसकी विलादत जो है कि तो अपने घर चली आई, बाप बहुत परेशानी के दौर से गुजर रहा था उस वक्त, मैं जानता था उसको अच्छी तरह से, न जाने कितने कर्जे लेकर के लड़की की जो है अपनी लड़की की डिलीवरी के लिए कर्जे लिए उसने, और यहाँ तक होता है लड़के वालों की तरफ से डिमांड होती है कि जो है अच्छे हॉस्पिटल में, नहीं तो क्योंकि उनके रिश्तेदार आएंगे उस वक्त मिलने के लिए, अच्छा खासा खर्चा होता है।
इसमें। यहाँ अजीब बात है कि जबान नहीं खुलती इसके ऊपर कि यह हराम। जो भी जिम्मेदारी है तो शौहर की हो गई ना जिम्मेदारी, अब वो तो बीवी उसकी है, उसकी जिम्मेदारी है ना, बच्चा उसका है, उसकी जिम्मेदारी है ना। ये तो शरीयत में बिल्कुल क्लियर है कि उसकी जिम्मेदारी है, और जबरदस्ती का बोझ डालते हो आप। यहाँ आप कुछ नहीं कहते, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यार आप करते हैं कोई बात नहीं, उनका मामला है, लेकिन मैं कहना चाह रहा हूँ अपने उन लोगों से जो निकाह की दावत को कहते हैं कि हराम है, उनसे पूछिए कि वो क्या कहते हैं इन मसाइल के बारे में, और क्यों इसके बारे में बात नहीं करते, और खुद उनके घरों में क्यों ये चीज़ पाई जाती है, क्यों उनके यहाँ भी ये चीज़ पाई गई कि जो है वो 50-50 का सिस्टम रखा गया, और बाकायदा ये चीज़ें तय की जाती है। तीसरा इसका नुकसान ये है मेरे कि चलिए थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि सारा खर्चा लड़के वाले ही देते हैं, लेकिन आप जाते हो दावत देने के लिए कि मेरी बेटी का निकाह है, आप भाई वलीमा है, मेरी बेटी का निकाह है, मैं दावत दे रहा हूं, जबकि वो दावत मेरी तरफ से नहीं है, तो मुझे दावत देने का हक कैसे हो? मैं कैसे ये दावत दे रहा हूं? जी अगर जो है लड़के लड़के वालों ने इतना कहा था कि भाई आप तो, आपका और आपके रिश्तेदारों के लिए कुछ मुतय्यन कर दिया, भाई 20 आदमी आप लोग जो है हमने आपके लिए भी इंतजाम किया है वलीमे में, तो आप लोग आ जाइए, तो ठीक है उतने को आप जाइए लेकर के कोई बात नहीं, लेकिन आप बाकायदा दावत देते हो अपने मिलने वालों को, कहते हो सबको कहते हो, तो ये कहाँ से है? दावत देने वाले आप, जबकि वो खाने का जो इंतजाम किया है वो किसी और ने किया, तो यूं समझिए कि दुकान किसी और की है, और कहने वाला अरे भाई आओ खा लो, वो कहने वाला कोई और है, मालिक कोई और है, कहने वाला कोई और है, ये कहां से चीज जाए? तो ये हैं सब मसाइल पैदा हुए। अब एक चीज से बचने गए तो कितने मसाइल खड़े हो गए। हमको हर चीज को उसको सामने रख करके ही जब हम कोई बात कहते हैं, सारी चीजों को सामने रख करके कोई बात कहते हैं, तो ये मसाइल नहीं पैदा होते। अगर हम इस मसले को यूं ही छोड़ देते अपने जो है लिहाज से, लड़की की शादी है, बाप जो है अपने रिश्तेदारों को या जो है अपने मिलने वालों को बुला रहा है, वो उसके मेहमान है, उनके लिए खाने का उसने इंतजाम कर दिया, शरीयत में इसकी ममानत की, इसके हराम होने की कहीं कोई दलील नहीं, कहीं ऐसा कोई मसला नहीं। असल मसला कहाँ पैदा हो रहा है? असल मसला तो यहाँ पैदा हो रहा है कि जब हम किसी को दावत दे रहे हैं तो उस मौके पर फलां को दावत दिया तो फलां नाराज हो जाएगा, अगर इनको जो है दावत दिया और उनको नहीं दिया तो वो नाराज हो जाएंगे। ये लोगों की नाराजगी झेलने का जो मसला है ना हमारे रस्म व रिवाज में, असल परेशानी का सबब मेरे भाइयों ये है, अगर लड़की के बाप पर या लड़के के बाप पर कोई बोझ बनता है, लड़के का बाप भी गरीब है, लड़का भी गरीब है, वलीमे की दावत भी उसके लिए कोई आसान नहीं, आप कहते नहीं वलीमे की दावत चुके जायज है तो आप कुछ भी करो फिर उसके अंदर, वो भी नहीं, क्यों उनके ऊपर बोझ नहीं है, उसकी वजह से उनको नहीं सोचना पड़ता है कि अपने बेटे की शादी सोचने से पहले कि मुझे इतने लाख का इंतजाम करना, उसके बाद ही मैं अपने बेटे की शादी कर सकता, उनके ऊपर भी बोझ है। हर गरीब माँ बाप के ऊपर, चाहे वली माँ हो कोई भी चीज हो, जो हमने रस्म व रिवाज बनाए हैं वो बोझ होता है, उनके ऊपर चीज होती है, हमें तो इसे खत्म करना चाहिए ना कि नहीं शादी ब्याह का मसला ऐसा कुछ नहीं है कि हमें सारे रिश्तेदारों को बुलाना है, सब मिलने वालों को दावत देना है, अगर किसी ने दावत नहीं दिया तो हम नाराजगी जाहिर करेंगे कि मुझे दावत नहीं दिया, वो कहता है मुझे दावत नहीं दिया, ये कहता है मुझे नहीं बुलाया, हमारे घर भी दावत रहेगी, हम भी जो है अब बेटी का निकाह करेंगे या बेटी की जो है शादी करेंगे तो हम भी जो है नहीं बुलाएंगे इनको, ये सब चीज है ना, इसको खत्म।
इन सब चीजों की वजह से होता ये है कि आदमी को अपनी ताकत से ज्यादा खर्च करना पड़ता है। जिसके पास है उसके लिए कोई मसला नहीं, जिसके पास नहीं है उसके लिए मसला होता है। तो हमने ये क्यों बना रखा है कि जिसके पास था वो 1000 आदमी को बुला के खिला सकता था, उसे सबको बुलाया ठीक है, तो अब मुझे भी बुलाया उसे, तो मेरे घर शादी हुई थी तो मैं भी लाजमी तौर पर उसको बुलाऊं, वो नाराज हो जाएगा कि मैंने बुलाया था वो नहीं बुलाया। ये जो हमने बना रखा है ना, ये असल सोच जो है ये गलत है। अगर हम ये कर दें कि लड़की के बाप की जो हैसियत है उसके लिहाज से उसने उतने लोगों को बुलाया, उनकी ज़ियाफ़त का, उनकी मेहमान नवाजी का इंतजाम किया, कोई हर्ज नहीं, कोई मसला नहीं। ये जो हमने बना लिया है अभी रस्म रिवाज में अपने कि निकाह की दावत है या जो वलीमे की दावत है, जो भी दावत या ऐसे आम दावत है, तो 10 तरह के खाने होना बहुत जरूरी है जी दावत में, वरना लोग बड़ी बुराइयां करेंगे कि बुलाया और क्या खिलाया, देखो ढंग का खाना नहीं था। ये गलत चीज है, बल्कि ये कीजिए, ये लोगों का जहन बनाइए कि जो भी रहेगा चाहे एक खजूर ही खाने में दे दी जाए वही हम खा करके और उसी पर अल्लाह का शुक्र अदा करके, उसका शुक्र अदा करके हम आ जाएंगे। और कोई जरूरी नहीं है कि बहुत ही ज्यादा इंतजाम किया जाए। गरीब से गरीब लड़के या लड़की की शादी में अभी होता यह है कि आप जाएंगे शिरकत करने तो कई तरह के खाने उनमें भी रहते हैं, अगरचे कि उन्होंने पैसे दूसरों से मदद मांगी हो और दूसरों ने खर्च किया हो, दूसरों से पैसे लेकर के शादी कर रहे हैं, लेकिन आप देखेंगे तो बड़े जो है तरह तरह के खाने मौजूद हैं। इस चीज को ना खत्म कीजिए, तब बोझ खत्म हो जाएगा। इससे बोझ नहीं खत्म हो जाएगा कि जो आप निकाह की दावत हराम कह देंगे तो बोझ खत्म हो जाएगा, नहीं, इससे नहीं बोझ खत्म हो जाएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो ये बात थी निकाह में, निकाह का अरेंजमेंट कौन करेगा, कोई मसला नहीं है मेरे भाइयों, इसमें याद रख लीजिएगा। ये लड़की के बाप ने अपने जो है घर के पास या उसने कोई जगह करके या मस्जिद में कोई भी जगह करके अरेंज करके वहां निकाह रखा, लड़के के घर वाले वहां आए और आओ वहां पे जो है, या दोनों तरफ के रिश्तेदार आए, निकाह हुआ, लड़की के बाप ने जो है अपनी तरफ से कुछ ज़ियाफ़त का इंतजाम किया इसलिए कि लोग जो है हाजिर हुए, या दोनों ने मिल करके किया, कोई हर्ज की बात नहीं, क्योंकि दोनों तरफ के रिश्तेदार हैं इस लिहाज से दोनों ने मिल करके इंतजाम कर दिया, कोई मसला नहीं। अपने मेहमान के मेहमान नवाजी के लिए आपने कुछ भी खर्चा किया वहाँ पर, कोई मसला नहीं। अपनी हैसियत के लिहाज से आपने खर्चा किया, कोई परेशानी की बात नहीं। शरीयत में ये हराम है, इसकी हुर्मत के लिए कहीं कोई दलील नहीं। अब ये इंतजाम खाने की शक्ल में भी हो सकता है, अगर वक्त ऐसा है कि उस वक्त उसके बाद जो है खाने का टाइम हो रहा है तो लोग जो है घरों को जाने से पहले निकाह के बाद खाना खा करके चले जाएं, भाई हमने आपकी ज़ियाफ़त का इंतजाम किया, आपके लिए खाने का इंतजाम किया है, आइए आपको खाना खा करके जाइए। पहले से भी कह दिया हो कि निकाह के बाद ज़ियाफ़त का भी हमने इंतजाम रखा है, तब भी कोई मसला नहीं। जलसों में ये प्रोग्रामों में जब पहले से कह देते हैं कि खाने का भी इंतजाम रखा गया है और जाते हैं शॉप से खा के आते हैं, वहां नहीं पूछते कि ये कौन सी शरीयत में जायज है या कहाँ था ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, और यहाँ सवाल करने आते हैं, जबकि वो तो खालिस दीनी मजलिस थी आपकी। और ये जो है निकाह, ये अक्दे निकाह कहलाता है, अक्द कहते हैं, ये मामलात में इसका जो है शुमार होता है। शरीयत के जो मसाइल है ना, मसाइल को जो तकसीम किया गया है उसमें इसको जो है ये अक्द कहते हैं, ये अक्दे निकाह, ये मामलात में इसका शुमार होता है। ये चीज है, ये
इसीलिए इसके लिए बाकायदा कुछ जो है कुछ भी जो है शर्त नहीं होती। चलते फिरते हाँ बात हो गई जो है, हाँ भाई जो है ठीक है, हाँ मैं तैयार हूँ आपकी बेटी से निकाह करने के लिए। बात भी वहीं पे दो आदमी थे, वहीं बाप ने कह दिया कि भाई मैंने अपनी बेटी का निकाह आपके साथ किया, उसने कहा मैंने कबूल किया, निकाह हो गया, उसके लिए कुछ भी नहीं है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको वजू करके आना है, ये बड़ी बहुत बड़ी इबादत है और लोगों को जमा होना ये होना, कहीं कुछ नहीं है। चलते फिरते भी ये निकाह हो जाता है। जैसे आप ये कहते हो कि मेरे घर में मेरी गाड़ी है, ये बात हो रही थी जो है बहुत जो है, मैंने कहा जो है आपके साथ जा रहा था, मैंने कहा भाई मैं अपनी गाड़ी बेचना चाहता हूँ, आपने कहा खरीद ठीक है जो है मैं खरीद लेता हूँ, आप मुझे बेच दो, मैंने कहा हाँ ठीक है ले लो, खत्म हो गई बात जो है। जैसे ये अक्द, इसको अक्द कहते हैं अरबी जबान में, निकाह को भी अक्द कहा जाता है, ये एक अक्द होता है, उतना ही है इसका मामला। तो अब इसके साथ कोई भी चीज जुड़ेगी, जो भी रस्म रिवाज जुड़ेंगे, अगर शरीयत में वो चीज हराम नहीं है तो वो हराम नहीं कहलाएंगी चीज। हमने जो चीजें अपने रस्म रिवाज के लिहाज से कर ली कि निकाह के वक्त में रिश्तेदारों का होना, सबके सामने होना, खुशी का एक मौका है, तो हम चाहते हैं कि सब लोगों को अपनी इस खुशी में शरीक करने, अपने मिलने वाले को, तो कौन सी शरीयत इससे मना करती है? जब हमने उनको शरीक किया तो हमने खाने का भी इंतजाम कर लिया उनके लिए, कौन सी शरीयत इससे मना करती है? ये बात थी मेरे भाइयों, इस निकाही के मसाइल में ये इसका भी जो है जिक्र जरूरी था, चूंकि ये बहुत ज्यादा सवाल उठता रहता है, इसलिए मैंने ये बातें आपके सामने पेश की। अभी आप कुछ और भी मसाइल हैं, हमने कहा वो निकाह की मजलिस से जुड़े हुए हैं तो हम जिक्र करेंगे कि कभी दूल्हा जो है सेहरा बांध करके आता है निकाह की मजलिस में, तो ये सेहरा बांधना कैसा है? कभी सेहरा पढ़ा जाता है निकाह की मजलिस में, निकाह होने के बाद सेहरा भी पढ़ते हैं, वो सेहरा पढ़ने का मतलब उस अशार होते हैं कुछ, यानी पोयम कह लीजिए आज की जबान में, तो वो जो है क्या इसका पढ़ना उस वक्त, क्या ये गलत है, हराम है, क्या है ये? तो इस तरह के जो यानी चीज़ें सोसाइटी में पाई जाती हैं, मसाइल जो है, तो वो इंशाल्लाह हम जिक्र करेंगे आइंदा दुरुस में। अब ये जो निकाह के अंदर जो हदीसों में बात थी वो बात तो हो गई, जो हमारी सोसाइटी में चीज़ें पाई जा रही हैं उनके ताल्लुक से बातें आपके सामने आज भी हमने जिक्र की कुछ बातें, इंशाल्लाह और भी बातें उससे जुड़ी हुई हैं तो वो हम आपके सामने जिक्र करेंगे। वक्त हो गया आज के इस दर्स का, तो इसी पर आज के दर्स खत्म करते हैं। सुभानक अल्लाहुम्मा वबिहमदिक अस्तगफिरुक।